ये अपना एंटी स्पैटर स्प्रे है जो कि अपना वेल्डिंग के लिए काम आता है। मिग वेल्डिंग और टिक वेल्डिंग के लिए यूज़ करते हैं इसको। तो इस पर क्या होता है कि जैसे जो गन होती है उसमें अपना स्पैटर वायर को रुकने नहीं देता, और इसमें जो क्लीन करने के लिए हमारे को बार बार जैसे गन को खोलना नहीं पड़ता, तो इजीली ये अपना यूज़ करते हैं हम, तो स्मूथली वो वायर आपकी मिग वेल्डिंग भी चलेंगी, जिसमें भी वो आपको जो उसमें टाइम बचेगा वेल्डिंग करने। ये तो नॉर्मली क्या होता है कि जो वेल्डर्स को रोक के गन साफ करनी पड़ती है और आफ्टर दैट वो अपना दोबारा उसमें टाइम वेस्ट हो, तो वो इसमें आपको नहीं मिल जाए। और इसमें क्या है, जो भी ये वेल्ड करना है तो वहाँ पे ये इजीली क्लीन हो जाता है और आप उसको इजीली अपना पेंट कर सकते हैं कोई भी सरफेस हो। उसमें ऐसा नहीं है कि वहाँ पे कोई ऑयल आ गया है या मतलब कि कोई ग्रीस आ गई है, तो ऐसा इसमें कुछ नहीं है, इजीली क्लीनेबल है। तो ये आपका काफ़ी अच्छा प्रोडक्ट है जो वेल्डिंग के लिए आपके काम आ सकता है।